Mir Munawwar Ali Talpur has requested for the grant of leave for the whole current session due to visit abroad. Is leave granted? Granted. Mr. Kaiser Ahmed Sheikh has requested for the grant of leave from 16th to 18th January 2019. Is leave granted? Granted. Chaudhry Iftikhar Nazir has requested for the grant of leave for 15th, 16th and from 18th to 22nd January 2009 due to personal reason. Is leave granted? Granted. Mr. Salahuddin has requested for the grant of leave for 16th and 17th January 2019. Is leave granted? Granted. Rana Muhammad Ishaq Khan has requested for the grant of leave from 17th to 22nd January 2019 due to personal reasons. Is leave granted? Granted. Mr. Mohammed Najib Haroon has requested for the grant of leave for 18th January 2019. Is leave granted? Granted. Mr. Mutarma Hina Rabani Kar has requested for the grant of leave for 18th and 21st January 2019. Is leave granted? Granted. Mr. Ijaz Ahmed Shah has requested for the grant of leave for 21st January 2019. Is leave granted? Granted. Mr. Salim Rehman has requested for the grant of leave for 21st January 2019. Is leave granted? Granted. Sayyid Javed Ali Shah Jelani has requested for the grant of leave for 21st and 22nd January 2019 due to personal reasons. Is leave granted? Granted. Mr. Jawad Hussain has requested for the grant of leave from 21st to 25th January 2019 due to personal reasons. Is leave granted? Granted. Mr. Munir Khan Aurakzai has requested for the grant of leave for 22nd January 2019 due to illness. Is leave granted? Granted. Sayyid Aminul Haq has requested for the grant of leave from 22nd to 24th January 2019 due to personal reason. Is leave granted? Granted. Mr. Saifur Rahman has requested for the grant of leave from 23rd to 25th January 2019. Is leave granted? Granted. Mr. Ahmed Raza Manika has requested for the grant of leave for 24th January 2019. Is leave granted? Granted. Mr. Muhammad Aslam Khan has requested for the grant of leave from 21st to 23rd January 2019 due to personal reason. Is leave granted? Granted. Sayyid Imran Ahmed Shah has requested for the grant of leave for 21st and 25th January 2019. Is leave granted? Granted. Mr. Abdul Shakur has requested for the grant of leave for 24th and 25th January 2019 due to personal reason. Is leave granted? Granted. Mr. Muhammad Anwar has requested for the grant of leave for 24th and 25th January 2019 due to personal reason. Is leave granted? Granted. Sardar Ayaz Sadiq has requested for the grant of leave for 24th and 25th January 2019. Is leave granted? Granted. Rana Tanveer Hussain has requested for the grant of leave for 24th and 25th January 2019. Is leave granted? Granted. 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 Professor Dr. Shehnaz Baloch has requested for the grant of leave for 24th and 25th January 2019. Is leave granted? Granted. Mia Riaz Hussain Pizada has requested for the grant of leave from 18th to 22nd January 2019. Is leave granted? Granted. Mr. Mohammed Moin Wattu has requested for the grant of leave for 18th January. Is leave granted? Granted. Muhtarma Aisha Rajab Ali has requested for the grant of leave from 16th to 22nd January 2019. Is leave granted? Granted. Muhtarma Nusrat Wahid has requested for the grant of leave for 24th January 2019 due to personal reasons. Is leave granted? Granted. Sayyid Ayaz Ali Shah Shirazi has requested for the grant of leave from 23rd January to 2019. Is leave granted? Granted. For information, Mr. Muhammad Faisal Wada, Federal Minister for Water Resource, has informed that he was unable to attend the session on 15th, 17th and 18th January 2019. Murad Saeed Sahib.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम उनका पहले इसके बाद जी जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शुक्रिया मैडम स्पीकर साहिबा मैडम स्पीकर साहिबा मैंने दो अहम बातें जो है यहाँ पे करनी है कल जब यहाँ पे एक अवाम के लिए और पाकिस्तान के लिए पैकेज पेश किया जा रहा था तो किसी का ख्याल था कि हमारी तरह वो कोई बजट बम अवाम के ऊपर लगाएंगे लेकिन अवामी मफाद की चीज थे और उसके ऊपर एक शोर गुल आपने सुना उसके ऊपर तो मैं यही कहूंगा कि दलील थी न कोई हवाला पास उनके अजीब लोग हैं बस इख्तिलाफ रखते हैं स्पीकर साहिबा लेकिन सबसे अहम चीज कि यहां पे अपोजिशन लीडर ने मुंतखब वजीर आजम की मौजूदगी में जो अल्फाज इस्तेमाल किए मैं जरा आपकी तवज्जो याद दिलाना चाहता हूं स्पीकर साहिबा पहली बात सेलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर क्या होता है सेलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर वो होता है कि जिस तरह के उसको हाथ से पकड़ के वहां पे फाइनेंस मिनिस्टर लगा दिया गया इसको सेलेक्टेड मिनिस्टर कहते हैं आईजीआई बना के उसको वजीर आजम बना दिया गया इसको सेलेक्टेड वजीर आजम कहते हैं और जनाब स्पीकर साहिबा थोड़ी सी अगर शर्म होती तो जिस शख्स ने खुद जस्टिस कयूम को फोन करके कहा कि फला को इतनी सजा दो फला को अंदर कर दो फला को बाहर कर दो फला को फारिग कर दो वो बातें करता है यहाँ पे बैठ के स्पीकर साहिबा बात यहाँ पे खत्म नहीं होती मॉडल टाउन के एफआईआर की बात हुई 50,000 लोग सड़कों पे निकले थे यहाँ पे 65 दिन का धरना दिया धरने के बाद एफआईआर रजिस्टर हुआ जेआईटी की रिपोर्ट सामने आई जेआईटी की रिपोर्ट के बाद यही शहबाज शरीफ और राणा सनाउल्ला उसमें मुलव्विस पाए गए यहाँ की बात करते हैं स्पीकर साहिबा यहाँ पे बात खत्म नहीं होती जनाबी मोहतरमा स्पीकर साहिबा कल आपने कतर की वो मनाजिर देखे कि जब मुंतखब वजीर आजम गया पूरी दुनिया और पाकिस्तानी ये कतरी खत लेके आते हैं हमारा प्राइम मिनिस्टर वहां पे आवाम से बात करता है इनके दौर में वहां पे रोजाना ट्रंप की धमकी आती थी कि डू मोर जब इमरान खान आया ट्रंप ने भी कहा कि हमारी मदद करो पाकिस्तान मदद करे ये इमरान खान है लेकिन स्पीकर साहिबा बात यहाँ पे भी खत्म नहीं होती बिलावल ने कल बयान दिया बिलावल तो हादसाती तौर पे चेयरमैन बन गया ये बात करता है इमरान खान की हादसाती तौर पे चेयरमैन बनने वाला और स्पीकर साहिबा बात सुना करे हिम्मत करे स्पीकर साहिबा बात यहाँ पे खत्म नहीं होती कल मुराद अली शाह ने क्या कहा मुराद अली शाह ने कहा कि पाकिस्तान को टूटता हुआ देख रहा हूं ओ बेशरम तुम्हारी करप्शन पकड़ी गई तुम पाकिस्तान की बात करते हो स्पीकर साहिबा वो कहते हैं कि हर एक बार खता करके सोचते रहना फरिश्ते कुछ न लिखे हम सुधरने लगते हैं और मेरे वतन जो तेरे बाजुओं में पलते हैं वो लोग क्यों तुझे पामाल करने लगते हैं स्पीकर साहिबा सिंध के हालात में आपके सामने रखता हूँ जरा मुराद अली शाह से पीपल पार्टी से वह क्या मोहब्बत है क्या इत्तिफाक है गर्दन से पकड़ के पिशावर पे और लड़कानों में घसीटने का आलम देखिए जरा इनकी मोहब्बत देखिए किस अंदाज से कहते हैं ये असल में मुकमुका है पाकिस्तानी कौम के खिलाफ सिंध के हालात के ऊपर बात करूंगा आपको पता है कल मुराद अली शाह ने पाकिस्तान को तो धमकियां दी जरा उससे सवाल करे कि 172 अरब आपके एजुकेशन का बजट था 4712 स्कूल वहां पे बंद पड़े हैं 64% स्कूलों में पानी नहीं मिलता जनाब स्पीकर यहाँ पे बात खत्म नहीं होती पुलिस की बात करते हैं आईजी सिंह ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर रिपोर्ट जमा की कि 12,000 सिंध के पुलिस के एहलकार खुद जराइम में मुलविस है खुद मुजरिम है स्पीकर साहिबा चोर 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 की सदाएं वो बुलंद कर रहे हैं
जिनका लीडर आज भी अडियाला में बैठा हुआ है, लोग कोटलकपत जेल में बैठा हुआ है, जेल के अंदर है, जुर्म साबित हो गया। स्पीकर साहिब एक ही इशू है, एक ही इशू है कि अगर पाकिस्तान के इंडस्ट्रीज तबाह हो गए थे, पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट नहीं आ रही थी, आज हम इन्वेस्टमेंट के लिए, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के लिए यहाँ पे बिल लेके आते हैं, टैक्सेस की छूट देते हैं। इनको खुश होना चाहिए कि जिस मुल्क को लूटा था आपने, और जो आपका नारा था कि हर पल का हो, हर पुल का हो, हर सड़क का हो, बेधड़क का हो, उसको हम आज हम ठीक कर रहे हैं। स्पीकर साहिबा, मैं ये बात कर दूं कमिटमेंट के साथ कि पाकिस्तानी कौम, पाकिस्तानी कौम देख रही है इंशाल्लाह। इनको तो इसलिए समझ नहीं आ रही, वो यहाँ पे जरदारी साहब हमें बता रहा था कि जरा आपको मैं सिखाता हूँ, वो जरा बिलावल को सिखा दो, खुदा के लिए मैं माफ कर दूँ, आपसे हमने नहीं सीखा। यहाँ पे वो सुने स्पीकर साहिबा, वो बात कर रहे हैं हादसाती तौर पे चेयरमैन बन गए, सिंह को लूटा तर में एक साल के अंदर 175 बच्चा भूख से, अफलास से, पानी के फुकदान से बिलक बिलक के इस ऐवान से सवाल कर रहे हैं कि मैं किससे पूछूं, मैं किससे अपने खून का हिसाब लूं। 1575 बच्चे तर के अंदर पिछले चार साल में फोत हो गए। स्पीकर साहिबा, इनको जरा समझाने दे कि पाकिस्तान आपकी नजरों के सामने तरक्की करेगा, रोक सकते हो तो रोको। हाँ, हर वो बंदा जिसने पाकिस्तान को लूटा है उससे एक एक पैसा वापस लेंगे, रोक सकते हो तो रोको। पाकिस्तान का जो 2.5 करोड़ बच्चा स्कूलों से बाहर है, स्कूलों में जाएगा, पढ़ेगा, रोक सकते हो तो रोको। और जिन्होंने मॉडल टाउन में सामने से गोलियां चलाई, मेरे पाकिस्तानियों को शहीद किया, उनको भी जेल के अंदर जाएंगे, रोक सकते हो तो रोको। मोहतरमा स्पीकर साहिबा, और जो इनका पैसा बाहर पड़ा हुआ है, जो जायदादें बनाई है, जो मेरे मुल्क को लूटा है, उसका भी एक चीज का भी साथ देंगे। मैं स्पीकर साहिब अगर बात सुन लेते मैं आराम से कर लेता, सुनते तो नहीं है, हिम्मत ही नहीं है इनमें कि वो बात सुन सके। इस तरह इत्तेजाज से क्या होगा, लूटा है ये सारे लुटेरे आप इकट्ठे होके। मुराद सिंह साहब, आप स्पीकर साहिब, मैंने बस कंक्लूड करें, आप मैंने दो मिनट में मुख्तसर बात करनी थी, कंक्लूड करें। लेकिन अगर बोलने देते वो, उनको पता है कि अगर मैं बात करूंगा तो पाकिस्तानी कौम की बात करूंगा, वो कहते हैं कि आईना उनको दिखाया तो बुरा मान गए। मैंने तो अभी स्टार्ट ही नहीं लिया। स्पीकर साहिबा, मॉडल टाउन का, सिंध की तबाही का, पंजाब की तबाही का, और मुराद अली शाह का जो बयान है कि पाकिस्तान को टूटता हुआ मैं देख रहा हूं, आप लोगों की सियासत खत्म होगी, आप लोग जेलों के अंदर डाले जाओगे, लेकिन पाकिस्तान ला इलाहा इल्लल्लाह पे बना हुआ है, इसको कोई नहीं टूट सकता। स्पीकर साहिबा, गुस्से देखिए जरा, वो कहते मैं आईना हूं दिखाऊंगा दाग चेहरों के, मैं आईना हूं दिखाऊंगा दाग चेहरों के, जिसे बुरा लगे उस सामने से हट जाए। स्पीकर साहिबा, कमिटमेंट करते हैं, कमिटमेंट जो मैं हमेशा ऊपर अल्लाह के नाम लिखे हुए हैं, मैं कमिटमेंट करता हूं कि जिस तरह की इमरान खान की क़यादत में आज अमेरिका भी पाकिस्तान से मदद मांग रहा है, जिस तरह कतर में, यूएई में, सऊदी अरब में इमरान खान का इस्तकबाल। बस आप कंक्लूड करें, आपको और कंक्लूड करने के लिए टाइम दे रहे, खोले माइक जी, कंक्लूड करें, आपने माइक खोले। स्पीकर साहिबा, इसी तरह अगर कोई खड़े होके पाकिस्तान की बात करता है, ऊपर अल्लाह के सौ नाम है, हमने यहाँ पे अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के हम ये कौम से वादा करते हैं कि पाकिस्तान को बैन अल-अक़वामी सतह पे हमने बेहतर इमेज दिया, और यहाँ पे भी एक बैठा हुआ है, वो जब कल चीख रहा था प्राइम मिनिस्टर की मौजूदगी में, सुने बात सुनो, जब अमेरिका चला गया
जब अमेरिका चला गया, जब अमेरिका चला गया, ओ भाई बात सुनो, बात सुनो, जब अमेरिका चला गया, वो सुन लो, जब अमेरिका चला गया पाकिस्तान का मुकदमा लड़ने के लिए, अमेरिका में क्या कहते हैं कि पाकिस्तान में दहशतगर्द है, पाकिस्तान में लश्कर तैयबा है, हेलीकॉप्टर में बैठो और पाकिस्तान के ऊपर हमला कर दो, कंक्लूड करें और पाकिस्तान के ऊपर हमला कर दो। यही वो शख्स था, सुन लेता बात, हिम्मत होनी चाहिए। स्पीकर साहिबा, मैं भी इस पार्लियामेंट में था, जब बात करता था तो लोगों की आंखों में आंखें डाल के बात करता था, पोजीशन में भी बैठ के। इस तरह भागता नहीं था, भागते क्यों है? सुनिए, कल कल पीपल्स पार्टी की बयानात, कल कल नून लीग की बयानात, ये सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान दुश्मनी की बातें। हम इसको मिस्टर मोहसिन नवाज साहब, पॉइंट ऑफ ऑर्डर, मिस्टर मोहसिन नवाज, पॉइंट ऑफ ऑर्डर। आलिया कामरान, शुक्रिया जनाब। सबसे पहले तो हमें ये बताया जाए कि किस तरह से हाउस को बिल्डोज किया जाता है और ये एक सोची समझी स्कीम के मुताबिक हाउस का माहौल खराब किया जाता है। आप भी जानती है कि अगर माइक मुराद सईद को दिया जाएगा तो हाउस का माहौल कैसा होगा। हमारा इतना अहम लेजिस्लेशन लगी होती है, आप जानबूझ के लेजिस्लेशन को लेते नहीं है। आप या तो हाउस को ओपन करें बजट डिबेट के लिए और फिर इस शख्स को बोलने दें। ये गलत हो रहा है, ये उन मेंबरान के साथ ज्यादती है जो दिन रात मेहनत करते हैं, काम करते हैं। ये इतना एजेंडा कौन पूरा करेगा, वो एक दिन बता दे जब हुकूमत ने अपना एजेंडा पूरा किया हो। आप हम जैसे मेहनत करने वाले पार्लियामेंटेरियन के साथ गलत करते हैं। आपने हाउस क्यों दिया ऐसे शख्स को जो इंतहाई बदतमीज किस्म का शख्स है, जो हाउस का माहौल खराब करता है, जिसको कोई सही बात करने नहीं आती, और दूसरा ये कि तमाम उसकी हमायत करते हैं। जनाब स्पीकर, या तो आप ये डिक्लेयर करें बजट स्पीच के लिए हाउस किया है। अगर आपने बजट स्पीच के लिए हाउस को ओपन किया है तो फिर हमें भी हक है बात करने का, हमें भी हक है अपनी राय देने का। आप स्कीम के मुताबिक हाउस को बिल्डोज करते हैं, कार्रवाई चलाने नहीं देते हैं। Order out. Order in the house, please. Order in the house, please. तो फिर आप मेरा माइक बंद करवा दें। Please. Item number two. Item number two. Please. Item number two. Introduction of bill. Government business. Item number two, please. Item number two. Sajida Bibi. Sajida Bibi, please. House, sir, order करवा दें। Sajida Bibi, please. Please. मूव करे प्लीज, मूव करे प्लीज जी। माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन ऑर्डिनेंस 2001 में मजीद तरमीम करने का बिल, माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन तरमीमी बिल 2019 पेश करने की इजाजत दी जाए। कंसिडरेशन ऑफ मोशन मूव्ड बाय मिस साजिदा बेगम ऑन 15 जनवरी 2019 डेट लीव टू इंट्रोड्यूस ए बिल फर्दर टू अमेंड द माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन ऑर्डिनेंस 2001 The Microfinance to Amendment Bill to be granted. Minister for Finance, do you oppose it? Ali Mohammed Khan, please. Ali Mohammed Khan, please. Ji. Ji. A mic baat hogi. Quraishi sir, please. Zain Hussain Quraishi. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Thank you, Mr. Speaker. This bill was initiated in March 2017, Mr. Speaker, and was referred to the Standing Committee on Finance. The Standing Committee gave a report on it and asked for initiation to be taken by the State Bank of Pakistan. The State Bank recommended that no amendment should be made to this ordinance, and if a new law was to be passed for further changes. So therefore, keeping that in mind, the Finance Ministry is not opposing the bill, and with your permission, is asking for it to be taken to the committee. Item number three, Ms. Sajida Begum, to move item number three. Ji, ek minute. Put kar. Acha ji.
Now I put the motion in the House. The question did the leave to introduce a bill further to amend the Microfinance Institution Ordinance to the Microfinance Institution Amendment Bill to be granted. All those in favor of it may say aye. All those against say no. I think ayes have it. Item number three. Ms. Sajida Begum, to move item number three, please. Sajida Begum, please. Bill introduce her, please. Title part, please. इसके बारे में थोड़ा सा स्पीकर साहब बता दूं जी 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 ये जो बिल मैंने 2017 में पार्लियामेंट में पेश किया था तो सारा पार्लियामेंट इस पे एग्री था हम अपोजिशन में थे और गवर्नमेंट के ये बिल इसका मकसद ये है कि जो फाइनेंस बैंक होते माइक्रो फाइनेंस वो लिमिटेड अमाउंट देते हैं बिजनेस के लिए तो मेरा एक सोच थी कि बिजनेस प्लान के साथ अगर माइक्रो फाइनेंस बिल माइक्रो फाइनेंस उसकी अमाउंट थोड़ी सी बढ़ा दे और जो डिसेबल पर्सन है वो अपना रोजगार शुरू करे तो वो डिसेबिलिटी से निकल आएगा वो अपने पैरों पे खड़ा हो जाओगे उसके लिए कर हमने एक ऐसी पॉलिसी मैंने बिल बनाई है अगर ये कमेटी में इंशाल्लाह डिस्कस होगा लेकिन जब भी हम कमेटी में डिस्कस करते तो स्टेट बैंक कहते कि गवर्नमेंट पे और इसका बहुत सारा हमें डिसेबल पर्सन के लिए देना है लेकिन डिसेबल पर्सन में पाकिस्तान में अब तक किसी ने कोई ऐसा काम नहीं किया जिससे वो अपना बिजनेस और रोजगार शुरू करे उसको अगर ट्रेन करे और बिजनेस प्लान दे तो मेरे ख्याल में कि वो अपना रोजगार शुरू कर सकते हैं और वो रिस्पेक्टेबल लाइफ गुजार सकते हैं मूव करें प्लीज आइटम नंबर थ्री टाइटल पढ़ दे अगर इजाजत दी गई तो बिल मैं पेश करूंगा प्लीज प्लीज पढ़ लेना टाइटल पढ़ दे प्लीज माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन ऑर्डिनेंस 2001 में मजीद तरमीम करने का बिल माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन तरमीम बिल 2019 पेश करने की इजाजत दी जाए द बिल इज इन क्वेश्चन स्टेट इंट्रोड्यूस आइटम नंबर फोर राणा इरादत शरीफ खान टू मूव आइटम नंबर फोर राणा इरादत थैंक यू मिस्टर स्पीकर आई सीक द लीव ऑफ द हाउस टू इंट्रोड्यूस Bill to further amend the Constitution Amendment Bill 2019, Article 198. Minister for Law and Justice, do you oppose it? Muhtarama Malika Bukhari. Muhtarama Malika Bukhari. Honorable Speaker, the Honorable Member is seeking to amend Article 1983 of the Constitution. And iske through wo additional benches create karna cha rahe hain Lahore, Sindh, Peshawar aur Balochistan ke andar. The government opposes this bill because agar aap article 198 ki shik number 4 ko dekhen to uske andar already the governor on the advice of the cabinet and in consultation with the chief justice may establish additional benches to already ye enabling provision available hai aur is wajah se hum is bill ko oppose kar rahe hain now I put the motion to the house the question is that the leave to introduce a bill further to amend ji iradat please जनाब इरादत साहब सर इस बिल के बारे में बेसिकली ये चीज़ है कि पाकिस्तान में जो डिविजनल हैं जितनी भी एडमिनिस्ट्रेटिव डिविजन्स हैं उसमें इनकी ये डिमांड है कि हाई कोर्ट के बेंचेस होने चाहिए ख़ास तौर पे पंजाब की जो पांच डिविजन्स हैं उनके जो बार्स हैं वो हफ्ते में तकरीबन एक से दो दिन हर हफ्ता स्ट्राइक करती हैं कि हमारे बार बनाए जाए बेंच बनाए जाएँ जिससे लोगों को इंसाफ की फरहमी दी जाए और कॉन्स्टिट्यूशन में जो पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी साहिबा ने बताया है कि इसमें है लेकिन कोई प्रोहिबिटेशन नहीं है और अगर ये कॉन्स्टिट्यूशनल का हिस्सा बन जाएंगी तो इनको कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस को प्रोटेक्शन भी मिल जाएगी परमानेंट सो इसलिए आई वुड रिक्वेस्ट द गवर्नमेंट कि वो इस बिल को अपोज ना करें और इसको इंट्रोड्यूस करने दिया जाए थैंक यू जनाब स्पीकर बहुत शुक्रिया मैं जो राणा साहब ने गुफ्तगू की है असल में सूरत हाल ये है कि जो ऑनरेबल मेंबर ने अभी एक वजह बयान की है कि कॉन्स्टिट्यूशन के बीच में आर्टिकल मौजूद है और इसका एक उन्होंने प्रोसेस एक्सप्लेन किया है जनाब स्पीकर सूरत हाल ये है कि पंजाब की चार डिवीजनों की अदालतें बंद हैं ताला लगा हुआ है पिछले तीन माह से हमारी अदालतों के बीच में अगर किसी असिस्टेंट कमिश्नर का दफ्तर है तो उसको भी ताला लगा हुआ है किसी मैजिस्ट्रेट का दफ्तर है तो उसको भी ताला लगा हुआ है किसी रेवेन्यू के पटवारी तक का दफ्तर है तो उसको भी ताला लगा हुआ है पिछले तीन माह से सरगोधा डिवीजन गुजरावाला डिवीजन फैसलाबाद डिवीजन और डेरा गाजी खान डिवीजन में आप चेक कर लें
میں حیران ہوں کہ جو ان ڈویژنز کے ایم این ایز ہیں اگر تحریک انصاف ہی اس پارٹی کے ایجنڈے کا نام ہے یا اس پارٹی کا نام ہے تو یہ کیا انصاف دے رہے ہیں جناب اسپیکر مسئلہ یہ ہے کہ یہ مسئلہ اس طرح حل نہیں ہوگا منوپلی ہے کچھ وکلا کی اور وہ نہیں الاؤ کریں گے کہ جو بینچ ہے یہ راولپنڈی سے ملتان سے بھاولپور سے یا لاہور سے کہیں اور جائے بیسک کانسٹیٹیوشن کیا کہتا ہے فنڈامنٹل رائٹس ایک پاکستانی شہری کے کیا ہیں ایکسس ٹو جسٹس اگر ایکسس ٹو جسٹس کی ہم بات کرتے ہیں تو ہمیں انصاف ہماری دہلیز پہ دیں گورنمنٹ کو بھی کریڈٹ ملے گا اگر ہم اس پہ ایک کمیٹی بنائیں جناب اسپیکر یہ ہائی کورٹ کے کنسرن چیف جسٹسز نہیں کر سکیں گے کیونکہ وہ اپنی اپنی بارز کو جواب دیں شکریہ تو اس پہ جناب اسپیکر ایک کمیٹی کانسٹیٹیوٹ کریں آپ کا پوائنٹ آ گیا Now I put the motion to the House. The question is dead to introduce a bill further to amend the Constitution of Islamic Republic of Pakistan. The Constitution Amendment Bill 2019, Article 198, be granted. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think the noes have it and the leave to introduce the bill is not granted. Item number 6. Dr. Ramesh Kumar. Item number 6. Dr. Ramesh. I move for leave to introduce a bill further to amend the Constitution of Islamic Republic of Pakistan, Bill 2019, Article 37H. Minister for Law and Justice, do you oppose it? جناب اسپیکر ہم اس بل کو سپورٹ کرتے ہیں بیکاز اس کے اندر دا آنریبل ممبر از سیکنگ ٹو امینڈ آرٹیکل 37 آف دا کانسٹیٹیوشن جس کے اندر جو نان مسلمس کو ریلیجیس پرپسز کے لیے ایکسکلوژن اویلیبل ہے فار الکوہول اس کو وہ ریموو کر رہے ہیں اور گورنمنٹ اس بل کو سپورٹ کرتی ہے بٹ انفارچونیٹلی آئی ڈونٹ تھنک وی ہیو دا نمبرز ٹو پاس اے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ تو اگر آپ چاہیں تو اس بل کو کمیٹی کو ریفر کر جی وی سپورٹ اٹ ناؤ آئی پٹ دا موشن ٹو دی ہاؤس The question is dead. The leave to introduce a bill further to amend the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan, the Constitution Amendment Bill 2019, Article 37, be granted. All those in favor of it may say aye. Aye. All those against say no. Aye. I think ayes have it. Leave is granted. Item number 7, Dr. Ramesh Kumar. ممبران کا جنہوں نے اس بل کو سپورٹ کیا میں نے یہ بل اس وجہ سے موو کیا کہ آرٹیکل 37 کے اندر جو نان مسلم ریلیجیس ڈیز کے حوالے سے جو لکھا گیا ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر جتنے بھی مذاہب ہیں چاہے ہندوازم ہے چاہے سکھ ہے چاہے مسلم کمیونٹی ہے چاہے بائبل کو جو فالوورس ہیں کرسچن کمیونٹی ہے ساری کمیونٹی ہر کمیونٹی کا جو مذہب ہے وہ کہتا ہے کہ شراب جو ہے وہ ہمارے مذہب میں منع ہے اور میں سمجھتا ہوں ایسے بل کو تو ایون کمیٹی میں بھیجا ہے آپ کی مہربانی مگر ایسے بل کو تو ساری پارلیمنٹ جو ہے کیونکہ پاک سرزمین اور اس وقت ہمارے لیڈر تو یہ چاہتے ہیں کہ ہم مدینہ ریاست کے بعد جو قائد اعظم کی جو تھیم تھی کہ وہ مدینہ ریاست کے بعد وہ ریاست پاکستان بنے اور مدینہ ریاست کے اندر آخری پیغمبر نے جب اس چیز کو حرام دیا تو وہاں پہ کچھ نان مسلم کمیونٹی نے کہا کہ ہمیں گفٹ دے دیں تو انہوں نے کہا جس چیز کو میں نے حرام کہہ دیا ہے تو اس کو میں کسی کو گفٹ بھی نہیں دے سکتا وہ گلیوں میں بہا دی گئی تو آج ہماری کمیونٹی کے نام کے اوپر اگر شراب کا گنوا کاروبار ہو اور وہ بھی ریلیجیس اور اس کو جس طریقے سے مس یوز کیا جاتا ہے میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بلیسمی ایکٹ میں آتا ہے جب تک یا تو یہ بل کو آج ہی پاس کیا جائے نہیں تو تب تک کم سے کم آج اس اسمبلی ریزولیشن پاس کرے کہ جب تک اس بل کا کمیٹی کے تھرو جب تک ڈیسیشن ہو تب تک پاکستان کے اندر یہ جو شراب کے گتے جو مذہب کے نام کے اوپر چلتی ہیں اس کو بند ہونا چاہیے آج اس پاک سر زمین کو میں سمجھتا ہوں آج اس پاک سر زمین کو آج ہاؤس کے اندر یہ مجھے آج سینٹس کا پتہ بھی چلے کہ آج ہاؤس کے اندر یہ ریزولیشن کے حوالے سے کون لوگ ہیں جو اس ریزولیشن کو سپورٹ کرتے ہیں اگر یا تو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ آج ہی اس کو پاس کریں اوکے تھینک یو یا جو ہے ریزولیشن آج ہونا پلیز انٹروڈیوس دی بل ناؤ پلیز انٹروڈیوس دی بل آئٹم نمبر 7 آئی انٹروڈیوس دی بل دا امینڈمنٹ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ بل 2019 ان آرٹیکل 37 دی بل از کوسچن سٹینڈ انٹروڈیوس آئٹم نمبر 8 مس کشور زہرا مس اقبال محمد علی خان مسٹر اسامہ قادری مسٹر صلاح الدین ٹو آئٹم نمبر 8 پلیز
जी सर, जी जी नवीद कमर साहब, ये बिल एक दफा नहीं तीन दफा आ चुका है, कमेटी में जा चुका है, कमेटी से रिजेक्ट हो चुका है, ये बार बार आ जाता है बिल। आई डोंट अंडरस्टैंड कि इज देयर नो लिमिट टू नंबर ऑफ टाइम्स यू कैन बी मूव द सेम बिल ओवर एंड ओवर अगेन। अभी इंट्रोड्यूस हो गया जी। मौलाना अब्दुल वासी साहब, मौलाना अब्दुल वासी साहब, शुक्रिया जनाब स्पीकर, मशहूर हो वो कर दिया है, आपने सुना नहीं, मैंने कर दिया है। जनाब स्पीकर, मैं मशहूर हूँ रमेश कुमार साहब का कि एक गैर मुस्लिम होते हुए भी हमारे उस बात की वकालत करते हैं कि अल्लाह जल्ला जलालहु फरमाते हैं कि इन्नमल खम्र वल मैसर वल अज़लाम, ये सारे हराम है और सारे मुसलमानों के हमारे मजहब में हमारे दीन में ये हराम है। लेकिन अब बदकिस्मती ये है कि हम इस्लामी जम्हूरिया पाकिस्तान और इस्लाम के नाम पे आज़ाद हुआ मुल्क और उस मुल्क के अंदर इस्लामी निज़ाम नाफिज करने के लिए या उन चीज़ों को जो कुरान और सुन्नत के ख़िलाफ़ है, ये इसका तकाजा ये है, इनका तकाजा है, ये मुस्लिम के आज़ादी का तकाजा है कि हम इस पे पाबंदी लगाया जाए। लेकिन हमारे लोगों ने इस तरह कर दिया कि यहाँ तमाम मुसलमान होते हुए ये शराब इस्तेमाल करते हैं और उनसे बचने के लिए एक धोखादही के तौर पे वो अकलियतों के नाम पे यहाँ मुल्क में उनको फ़रोग देता है और पीते हैं सारे मुसलमान। और मैं इसके साथ हूँ कि तमाम मजहबों में हिंदू है, ईसाई है, यहूदी है, जितने भी मजाहब हैं जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल के मानने वाले और अल्लाह के ज़ात को मानने वाले हैं, तो वो सब हर एक अपने मजहब में ये शराब हराम है और शराब पीना हराम है। लेकिन जब हम एक तरफ हम गुनाह करते हैं, दूसरी तरफ अल्लाह इंट्रोड्यूस हो गया है, आप फिर रिकॉर्ड पर चेक कर ले प्लीज, अगर आपको अब रिकॉर्ड पर चेक कर ले प्लीज इंट्रोड्यूस जी। अच्छा आइटम नंबर एट, आइटम नंबर एट डिफर करते हैं जी, आइटम नंबर एट डिफर। थैंक यू जी, थैंक यू, मैं थोड़ा ये बिजनेस चलाऊ फिर। आइटम नंबर 10 मिस नफीसा इनायतुल्लाह खान खटक, आइटम नंबर 10 मिस नफीसा इनायतुल्लाह खटक प्लीज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, शुक्रिया स्पीकर साहब। आई रिक्वेस्ट टू मूव फॉर लीव टू इंट्रोड्यूस अ बिल फर्दर टू अमेंड द इमिग्रेशन ऑर्डिनेंस 1979, द इमिग्रेशन अमेंडमेंट बिल 1919। मिनिस्टर फॉर इंटीरियर, डू यू अपोज इट? जी मिनिस्टर अली मोहम्मद खान, अली मोहम्मद खान प्लीज। आइटम नंबर 10, आइटम नंबर 10 सर, सर इसको अगर इंटीरियर मिनिस्ट्री भेज दिया जाए फिर टू बी सेंड टू शरियार अफरीदी साहब। नहीं आपने क्या इसको अपोज करते हैं या क्या है? नहीं, वी जस्ट वांट इट टू बी रीडायरेक्टेड टू द इंटीरियर मिनिस्ट्री, दैट इज द कंसर्न मिनिस्ट्री फॉर दिस जॉब सर। इंटीरियर की तरफ से कौन इसको करेगा? तो आप ही शरियार साहब इस वक्त है नहीं, शरियार साहब इस वक्त है नहीं, अगर इसको पेंट करते जी, इसको पेंट करते साइलेंट। आइटम नंबर 12, आइटम नंबर 12 मौलाना अब्दुल अकबर चित्राली, मिस शाहिदा अख्तर अली, मिस आलिया कामरान, मिस्टर मोहसिन दावर और मिस्टर सलाहुद्दीन अयूबी। मौलाना जी प्लीज, शुक्रिया आइटम नंबर 12। शुक्रिया जनाब स्पीकर, मुझे तहरीक पेश करने की इजाज़त दी जाए कि नेशनल डेटा बेस एंड रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी ऑर्डिनेंस 2000 में मजीद तरमीम करने का बिल, नेशनल डेटा बेस एंड रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी तरमीमी बिल 2019 पेश करने की इजाज़त दी जाए। अली मोहम्मद खान वंस अगेन प्लीज। सर आई वुड रिक्वेस्ट दैट लेट द इंटीरियर मिनिस्टर कम, इंटीरियर मिनिस्टर फॉर स्टेट, एंड ही विल बी इन द बेटर पोजीशन टू रिस्पोंड टिल देन इट कुड बी पेंडेड। أشهد أن لا إله
illallah Ash'hadu an la ilaha illallah Ash'hadu anna Muhammadan Rasulullah أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا صاحب اس کو تھوڑا پینڈ کرتے ہیں اس کو تھوڑا جی جی بتائیں کیا ہے بل میں کیا ہے شکریہ جناب اسپیکر اصل میں جناب اسپیکر یہاں جو آپ کے تشریف لانے سے پہلے جو شور شرابہ تھا میرا خیال میں یہ تیاری نہیں تھی تیاری نہیں تھی بات اصل میں یہ ہے کہ جو بل میں نے پیش کیا ہے جناب اسپیکر آج کل ایک عام آدمی کے لیے شناختی کارڈ کا حصول مسئلہ کشمیر بن گیا ہے اور یہ حقیقت ہے کہ لوگوں کو مختلف بہانوں سے کبھی این او سی کے بہانے سے کبھی تھانے سے این او سی لینا کبھی این جی او کیا نام ہے اس کے ایجنسیوں سے این او سی لینے کے بہانے بنا کر لوگوں کو تنگ کیا جاتا ہے دیکھیں حکومت جو ہوتی ہے اور آپ پی ٹی آئی کی حکومت ہے آپ کہتے ہیں کہ مدینہ کی اسلامی ریاست میں لوگوں کے دہلیز پر ان کو سہولیات دی جاتی ہیں لیکن یہاں لوگوں کو بازاروں میں دفتروں میں ذلیل کیا جاتا ہے شناختی کارڈ حاصل کرنے کے لیے ایک بندہ پاکستانی ہے اس کا باپ پاکستانی ہے اس کا دادا پاکستانی ہے پاکستان میں رہ چکا ہے اگر کسی وجہ سے ان کا شناختی کارڈ بلاک ہوتا ہے تو شناختی کارڈ کا حصول اس کے لیے ممکن نہیں ہوتا وہ عمرے پہ نہیں جا سکتا حج پہ نہیں جا سکتا سفر نہیں کر سکتا اپنے ضلع سے باہر نہیں جا سکتا وہ گاڑی نہیں چلا سکتا وہ کوئی بھی کام نہیں کر سکتا یہ ایک پاکستانی کے ساتھ یہ ظلم عظیم ہے اسی وجہ سے ہم نے یہ بل لائے ہیں تاکہ لوگوں کو سہولیات ہو جس بندے کے پاس 30 سال پہلے کا کوئی بھی ڈاکومنٹ موجود ہو وہ اس کو دکھائے اس کو شناخت کارڈ ملے اگر متعلقہ وزیر نہیں ہے تو اس کو کمیٹی کے کو ریفر کریں اور وہاں پاس ہوگا ابھی تو پاس نہیں ہونا کمیٹی کا حوالے ہونا ہے اور کمیٹی جب فیصلہ کرے گی اس کے بعد پھر ایوان میں آ جائے گی انشاءاللہ یہ بل اور ابھی میری درخواست آپ سے یہ ہے کہ اس بل کو کمیٹی کے حوالے کر دیں اور منسٹر کا بہانہ بنا کر اس کو ڈیفر نہ کریں جناب علی محمد خان علی محمد خان پلیز اب کیا کرے اس کا سر یہ انٹروڈیوس کروا دے سر کون سا نمبر ہے میرا خیال انٹروڈیوس کروا دے بس کیا ہے جو نہیں ہے تو بس انٹروڈیوس کرواتے ہیں اور اچھا میرا خیال میں اس کا بل تو ٹھیک ہی ہے سر اس کو پھر انٹروڈیوس کرا کے کمیٹی بھیجا دے سر اچھا پھر کوڈ بی سینٹ ٹو دی کمیٹی سر اچھا یہ میں دونوں نفیسہ خٹک صاحبہ کی بھی کرتا ہوں ان کا بھی کرتا ہوں جی پلیز آپ نفیسہ خٹک صاحب کا پہلا کرتا ہوں اس کے بعد آپ جو ہے نا اپنا بل منہ کر لیں گے چلو بسم اللہ کر لیجیے بسم اللہ آئٹم نمبر 12 پلیز پٹ کرے پلیز اچھا آپ نے پڑھ دیا شکریہ جناب پڑھا نہیں ہے جناب اسپیکر ابھی پڑھوں گا مختصر عنوان و آغاز نفاذ ایکٹ ہذا نیشنل ڈیٹا بیس اینڈ رجسٹریشن اتھارٹی ترمیمی ایکٹ 2019 کے نام سے موسوم ہوگا یہ فی الفور نافذ العمل ہوگا آرڈیننس نمبر 8 بابت 2000 نئے دفعہ 10 الف کی شمولیت نیٹا بس Now I put the motion to the House. The question is that the leave to introduce a bill further to amend the National Database and Registration Authority Ordinance 2000. The National Database and Registration Authority Amendment Bill 2019 be granted. All those in favor of it may say aye. Aye. All those against may say no.
I think I have it. Item number 13. A bill introduced, Kale, please. ये तो हो गया जी टाइटल पढ़े प्लीज टाइटल हाँ टाइटल पढ़ूंगा जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नेशनल डेटाबेस एंड रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी आर्डिनेंस 2000 में मजीद तरमीम करने का बिल चूंकि ये करीने मसलहत है कि बाद अजीन जाहिर होने वाले अगराज के लिए नेशनल डेटाबेस एंड रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी आर्डिनेंस 2000 नंबर 8 बाबत 2000 में मजीद तरमीम की जाए बजर हाजा हजब जैल कानून वजह किया जाता है मुख्तसर उनवान और आगाज नफाज एक्ट हाजा नेशनल डेटाबेस The bill is question stand introduced. NAFEESA KHATTAK, please. Item number 10. Sir, I beg leave. I request to move for leave to introduce a bill further to amend the Immigration Ordinance 1979, the Immigration Amendment Bill 2019. Mr. Ali Mohd Khan, please. Sir, again, I would repeat that it could be sent to the proper ministry, Interior Ministry. Committee ko bhejenge. Madam, aap explain kare isme kya hai, bill kya hai? Tree mein bill. Bata de. Silent feature. Ye ji bill jo hai, ye pacto law hai hamara FIA ka. Human trafficking ke upar hai. जब एक क्रिमिनल बार बार रिपीट करता है एक क्राइम को उसको सजा होती है वो फिर निकलता है फिर यही क्राइम करता है तो वो रिपीटर कहलाता है तो ये रिपीटर की जिस जिस नौयत में इसकी तादाद बढ़ती जाती है इसकी सजा को भी बढ़ना चाहिए ये मैं रिपीटर की एक तो इसमें अमेंडमेंट है कि रिपीटर को सजा बढ़ाएं और दूसरी इसमें जो बेल में अमेंडमेंट इस एक्ट में अमेंडमेंट है वो ये है कि यूनाइटेड नेशंस के कानून में 15 साल की सज़ा है फॉर अ ह्यूमन ट्रैफिकर हमारे कानून में 7 साल का सज़ा है जो हमारे अफसरान हैं जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग को प्रिवेंट करने के लिए जब एक क्रिमिनल को पकड़ते हैं वो 7 साल के लिए जेल जाता है या 5 साल या 3 साल के लिए जाता है निकलता है वो फिर उस अफसर और उसके ख़ानदान पर अटैक करते हैं तो वो डरते हैं अपना ड्यूटी देने से वो ये कह रहे हैं कि इसकी सज़ा को बढ़ाएं ताकि हमें भी प्रोटेक्शन मिले हम भी धड़ल्ले से अपनी ड्यूटी करें क्रिमिनल्स को पकड़ें और जो क्रिमिनल है जो कि यूनाइटेड नेशंस के लॉ के मुताबिक 15 साल है मैंने यहाँ 14 साल की रिक्वेस्ट की है ये पैक्टो लॉ में अमेंडमेंट है सिर्फ दो चीज़ें मिनिस्ट्री में मैं सर मैं जो अर्ज कर रहा हूँ ये है वी आर नॉट अपोजिंग इट What I'm saying is, this comes under the purview of Interior Ministry, not overseas. Overseas ministries पे नहीं आता. तो अगर इस पे feedback आ जाए Interior Ministry का, उनका सर इस पे feedback आ जाए, उसके बाद जो इसको committee में भेज दे. इसको मतलब ये कि आप proper इसको बस इसको मैं pen करता हूँ जी. इसको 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 pending करें. The House is adjourned to meet again on Friday, the 25th December at 10 a.m. कल आप मुझे आप इस पे मिले मिल जी मुझे दे मुझे